रानू चिड़िया के दोनों बच्चे कुछ दिनों से बीमार थे। चिड़िया बहुत गरीब थी। वो सारा दिन मेहनत करके अपने बच्चों को रूखा सूखा दाना ही खिला सकती थी। उसके पास इतने दाने कहाँ थे जो वो अपने बच्चों का इलाज करवा पाती। समय पर दवा न मिलने के कारण अब उसके बच्चे कुछ ज्यादा ही बीमार हो गए थे। अब मैं क्या करूँ? मेरे बच्चों को तो बीमारी ने बहुत ज्यादा कमजोर कर दिया है। मैं अपने बच्चों की दवा के लिए दाना कहाँ से लाऊं? गोरी डॉक्टर तो दाने के बिना कभी भी दवा नहीं देगी। अब मैं अपने बच्चों को बीमार छोड़कर दाना कहाँ से ढूंढने जाऊं? मम्मा, मम्मा, मुझे बहुत चक्कर आ रही है। मेरा शरीर जल रहा है। मुझे दवा ला दे, नहीं तो मैं मर जाऊंगी। मम्मा, मुझे भी बहुत चक्कर आ रहे हैं। मम्मा, मुझे भी दवा ला दे। अपने बच्चों की बातें सुनकर चिड़िया तो रोने लग जाती है। एक माँ अपनी आंखों के सामने अपने बच्चों को मरता हुआ कैसे देख सकती थी। चिड़िया रात को ही गोरी डॉक्टर के पास जाती है। वो गोरी कवि के घर पर जाकर दस्तक देती है। गोरी कवि बाहर आती है। छोटी चिड़िया, तुम फिर से आ गई। अब दाना लेकर आई हो या फिर खाली पंखों ही आ गई हो? गोरी डॉक्टर, मैं बहुत गरीब हूँ। मेरे पास इस समय कुछ भी नहीं है। मेरे बच्चे मर जाएंगे अगर उन्हें दवा न मिली तो। गोरी बहन, आप मुझ पर दया करें और मुझे उधार दवाई दे दे। मैं आपको जल्द ही दवा की कीमत दे जाऊंगी। तभी कालू कौवा भी बाहर आता है। छोटी चिड़िया, तो फिर से आ गई। मेरी पत्नी ने कोई धर्मशाला नहीं खोल रखी जो मुफ्त में दवाइयाँ बांटती फिरे। सारा सारा दिन मेरी पत्नी मेहनत करके जड़ी बूटियाँ ढूंढ कर लाती है। हाँ चिड़िया, एक तुम ही गरीब नहीं हो इस जंगल में। अगर आज मैंने तुम्हें दवा दी तो कल पूरा जंगल आ जाएगा मेरे पास। गोरी बहन, आप मेरी ममता के दर्द को समझे। मेरे बच्चे मेरी आंखों के सामने मर रहे हैं। अच्छा, तुम्हारी माँ की ममता को समझे और अपने बेटे को भूखा मारे। चलो कालू जी, घर में चलते हैं, खुद ही चली जाएगी ये गरीब चिड़िया। फिर गोरी कवि और कालू कौवा घर का दरवाजा बंद करके अंदर चले जाते हैं। चिड़िया मायूस होकर वापिस उड़ती है। वो वापिस आ रही थी कि उसे रास्ते में एक बूढ़ी काफ्ता बैठी हुई दिखाई देती है। चिड़िया वहाँ जाती है। माँ जी, आप इतनी रात के समय यहाँ क्यों बैठी हैं? बेटी, क्या बताऊं, मैं दूसरे जंगल जा रही थी। अपनी बेटी के पास रास्ता भूल गई और यहीं बैठ गई। तुमसे पहले भी कई पक्षी आ चुके हैं, बस पूछकर चले जाते हैं। कोई भी मुझे इस रात के समय अपने घर में आश्रय नहीं देता। माँ जी, आप मेरे साथ मेरे घर चले। मैं हूँ तो गरीब, मैं आपको कुछ दे तो नहीं सकती, लेकिन आप रात मेरे घर में ही गुजार लें। बेटी, मुझे किसी चीज की जरूरत नहीं है। देखो, मेरे पास इस थैली में ढेर सारा दाना है। मुझे केवल एक रात के लिए आश्रय चाहिए। फिर रानू चिड़िया बूढ़ी काफ्ता को अपने साथ लेकर घर चली जाती है। बेटी, ये तुम्हारे बच्चे हैं? ये तो मुझे बीमार लग रहे हैं। मम्मा, आप हमारी दवा ले आई। मम्मा, जल्दी से हमें दवा दे दे। चिड़िया की आंखों में आंसू आ जाते हैं। बेटा, मैं कल कुछ भी करके आपके लिए दवा ले आऊंगी। फिर रानू चिड़िया बूढ़ी काफ्ता को सारी बात बताती है। बूढ़ी काफ्ता अपनी पोटली से तुरंत एक मकई का भुट्टा निकालकर चिड़िया को देती है। जा बेटी, जल्दी से अपने बच्चों की दवा ले आओ। लेकिन माँ जी। बेटी, समय जाया ना करो। मुझे अब समझ आई कि मुझे अपनी बेटी के जंगल का रास्ता क्यों भूल गया। ऊपर वाले ने मुझे तुम्हारी मदद के लिए ही भेजा है। फिर रानू चिड़िया जल्दी से कपों से दवा लेने के लिए चली जाती है। अरे वाह चिड़िया, अब तो पूरे का पूरा भुट्टा ही उठा ले आई। किससे मांग कर लाई हो? गोरी छोड़ो, अब मेरी चिड़िया बहन को अच्छी वाली दवा देना। फिर रानू चिड़िया कपों से दवा लेकर घर आती है। वो घर आकर अपने बच्चों को दवा देती है। बूढ़ी काफ्ता चिड़िया के बच्चों और चिड़िया को पेट भर के भोजन खिलाती है और फिर वो सब सो जाते हैं। अगले दिन बूढ़ी काफ्ता चिड़िया से कहती है,
बेटी, अब मैं जा रही हूँ। तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद जो तुमने मुझे रात अपने घर में रखा है। ये जो मेरी भोजन वाली पोटली है, ये तुम अपने पास रख लो। मेरी बेटी तो बहुत अमीर है, उसे भोजन की क्या जरूरत। वैसे भी मुझसे ये पोटली उठाकर ज्यादा उड़ा भी नहीं जाएगा। ऐसा कहते हुए वो बूढ़ी फाख्ता चिड़िया के घर से चली जाती है और चिड़िया अपने बच्चों के साथ खुशी खुशी का जीवन बिताती है।